दोस्तों नमस्कार। बहुत बहुत स्वागत है आपका मेडिसिन नॉलेज यूट्यूब चैनल पर। आज हम बात करते हैं एम्ब्रोडाइन प्लस सिरप के बारे में, जिसका कंपोजिशन है एम्ब्रोक्सोल हाइड्रोक्लोराइड, गुआनफेंसिन, फिनाइलएप्रिन हाइड्रोक्लोराइड और क्लोरफेनारामाइन और मेंथोल सिरप। इस सिरप का जो उपयोग है वो बलगम वाली खांसी में किया जाता है। एम्ब्रोक्सोल को एक एक्सपेक्टोरेंट के रूप में जाना जाता है, जिसका काम होता है फेफड़ों में, श्वास नली में जमे हुए कफ को बाहर निकालना। एम्ब्रोडाइन प्लस सिरप की जो कीमत है 132 रुपये है। 100 ml की ये सिरप है। इसे नवा हेल्थ केयर के द्वारा बनाया जाता है। जब फेफड़ों में संक्रमण अधिक हो जाता है तो इसके साथ में एक एंटी एलर्जिक और एंटीबायोटिक को लिया जाता है। बिना किसी डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन के दवाइयाँ यूज़ ना करें।